हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ की घंटी की बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन चालू कर लीजिए ताकि हमारी हर अपडेट मिले आपको सबसे पहले। CPCT यानी कंप्यूटर आधारित टाइपिंग परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन किए जा रहे हैं। CPCT सभी सरकारी विभाग में जॉब के लिए अनिवार्य एवं मान्य है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए या अधिक जानकारी के लिए आज ही संपर्क करें। कॉल 99 26 315 318 या 76 930 28 161 पर या शॉप पर आएं। हमारा पता है नई दिशा ऑनलाइन सर्विसेज, ग्राम पान तलाई, तहसील रहट गांव, जिला हरदा, मध्य प्रदेश।